अस्सलामुअलैकुम गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। गाइस आज हम लोग आए हुए हैं अपनी नानी के घर। तो मैं भी आपको गाइस बताता हूँ। माशाल्लाह बहुत प्यारा गाइस व्यू है। तो अभी हमें गाइस हम लोग अपनी ज़बान में इसको छोटा छत कहते हैं। छोटा छत हम लोग बचपन से छोटा छत ही कहते आ रहे हैं। वैसे तो बालकनी टाइप है। तो मैं आपको लोकेशन एक बार बता देता हूँ। तो पहले आप व्यू एंजॉय करें, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ हम लोग किस जगह पे आए हैं। तो गाइस माशाल्लाह व्यू से चेक करें, माशाल्लाह व्यू देखें गाइस। माशाल्लाह तो गाइस अभी हम लोग नानी के आए हुए हैं। तो यहाँ पे गाइस बचपन से मुझे कबूतरों का गाइस बहुत ज़्यादा शौक़ था। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कबूतरों के शौक़ हैं। पहले हमारा होम गाइस यहाँ पे ही था। तो यहाँ पे कबूतरों के बहुत ज़्यादा शौक़ लोगों ने रखे हुए हैं। तो मैं आपको एक शौक़ बता देता हूँ, आपको नज़र आ गया होगा लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ। पहले यहाँ पे 2-3 बड़े बड़े शौक़ से, तो अभी उनमें से गाइस एक ही बड़ा शौक़ है। तो मैं आपको बता देता हूँ गाइस। वो आपको देखिए सामने नज़र आ रहा होगा, छतरी लगी होगी गाइस, देखिए नज़र आ रहा होगा जहाँ मेरी उंगली है गाइस। ये माशाल्लाह बहुत गैस बड़ा शौक़ है। तो हमारा भी गैस माशाल्लाह बहुत बड़ा शौक़ था, लेकिन अफसोसन सबको बीमारी लग गई थी मिर्गी की। तो इसलिए ख़त्म करना पड़ा अफसोसन। इंशाल्लाह आने वाले टाइम में अगर वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों ने सपोर्ट दिखाया, अपना प्यार दिखाया, तो इंशाल्लाह हम लाजमी रखेंगे दोबारा कबूतर। अभी तो फ़िलहाल हम लोगों ने फिर लव बर्ड रखे हैं। तो बस गैस कह नहीं सकता इतना व्यू सिर्फ आप गैस देखें। बस गर्मी बहुत है लेकिन हवा भी काफ़ी अच्छी चल रही है, लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो लेकिन फिर भी गैस अब व्यू सिर्फ चेक करें, धूप बहुत तेज़ है, बोलने नहीं हो रहा, और पेड़ भी गैस जल रहे हैं। व्यू सिर्फ चेक करें। आज का व्लॉग गैस मैं बनाना ही चाह रहा था, फुल इंजॉय कर रहा था नानी के घर पे, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि बना देता हूँ। 2 दिन से मैं नानी के घर पे हूँ। व्यू सिर्फ चेक करें आप, माशाल्लाह।